नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अभिनंदन एक बार फिर आप सभी का हमारे अपने चैनल यूनिक पॉइंट स्टडी में। देखिए दोस्तों, रेल में सामान्य विज्ञान से संबंधित जो कि आपको पता होगा ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम डेट है वो फिक्स हो गई है लगभग। तो फरवरी यानी 18-19 फरवरी से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो इसी के उपलक्ष्य में दोस्तों सामान्य विज्ञान के जो टेस्ट सीरीज है स्पीडी से उठाए गए क्वेश्चन है सभी। तो ये हम स्पीडी से जो टेस्ट पेपर आज सेकंड टेस्ट पेपर की बात करेंगे दोस्तों। तो इसमें पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आप देख सकते हो स्क्रीन पर कि विक्रम साराभाई जो स्पेस सेंटर है वो कहाँ पर स्थित है। तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, तिरुवनंतपुरम, लखनऊ, बंगलौर और अहमदाबाद। तो दोस्तों जो आपको करेक्ट आंसर लगेगा कमेंट जो सेक्शन है उसमें अपना जवाब दे दीजिएगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा इसका तिरुवनंतपुरम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी, एंटेमोलॉजी, नेफ्रोलॉजी या जीनेटिक्स। तो इसके सामने भी दोस्तों आपको चार ऑप्शन है, आप करेक्ट आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो माइकोलॉजी है। सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों सिक्कों का अध्ययन जो कहलाता है वो आपका न्यूमिनेस्टिक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, सेलुलर और मोलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ये आपका हैदराबाद में स्थित है। सेंटर फॉर डीएनए फिंगरप्रिंट एंड डायग्नोस्टिक अवस्थित कहाँ पर है? तो इसका जो पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपका ये हैदराबाद में स्थित है। आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लिनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कोशिका का अध्ययन जो कहलाता है दोस्तों साइटोलॉजी कहलाता है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका स्लाइडेन एम सुमान ने इसका प्रतिपादन किया था। सेवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो नौवां क्वेश्चन है दोस्तों, जो सेवालों का अध्ययन है वह फाइकोलॉजी कहलाता है। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ये आपकी पुणे में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ये आपका दिल्ली में स्थित है। अंगूरों का उत्पादन संबंधित है, तो अंगूरों का जो उत्पादन है वह दोस्तों किससे संबंधित है? तो वह विटिकल्चर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो है दोस्तों ये ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहलाता है, नेत्र रोग का चिकित्सक। अगला क्वेश्चन हो जाएगा आपका वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपका ये है आपका दोस्तों जो सी ऑप्शन इसका है, यानी ये इज्जत नगर में स्थित है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा आपका इज्जत नगर में ये स्थित है। अगला है, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका ऑर्निथोलॉजी जो है दोस्तों, इस विज्ञान के अंतर्गत पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये 16 क्वेश्चन है दोस्तों आपका। यदि आप इसका आंसर पता है तो जवाब दीजिए कमेंट सेक्शन में। ये जो है इसका संस्थान है ये गांधीनगर में स्थित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? दोस्तों सभी को पता होगा ये आपका करनाल हरियाणा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो वायरस का अध्ययन है दोस्तों वह वायरोलॉजी कहलाता है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बार्क कहाँ पर अवस्थित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यह ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये गुड़गांव में स्थित है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा पैथोलॉजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एंटोमोलॉजी कहलाती है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया था दोस्तों वो लेमार्क एवं टेरविनेस ने सर्वप्रथम इसका प्रयोग किया था। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक जो है दोस्तों हिप्पोक्रेट्स को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ट्यूबरक्लोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका चेन्नई में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी CAT कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये इंदौर में स्थित है। मधुमक्खी पालन संबंधित है, तो मधुमक्खी जो पालन संबंधित दोस्तों ये आपका एपीकल्चर से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। अगले पॉइंट है दोस्तों, अगले कुछ जो क्वेश्चन है इनके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन नंबर है हमारा 28वां क्वेश्चन है, भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों जो भूकंप है उसका अध्ययन सिस्मोलॉजी कहलाता है। आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जो
आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक है दोस्तों, किसे कहा जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, लिनियस को कहा जाता है। जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जंतु विज्ञान का जनक दोस्तों अरस्तु को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये हमारे गुर्दे से संबंधित होती है। होमो सैपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? दोस्तों सभी को पता होगा, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। सौपनों का अध्ययन क्या कहलाता है? जो सौपन होते हैं दोस्तों उसे क्या कहा जाता है? तो उसे ओनिरोलॉजी कहा जाता है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जो है वो कहाँ पर अवस्थित है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये आपका लखनऊ में स्थित है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो फलों का अध्ययन होता है उन्हें पोमोलॉजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मानव विकास के अध्ययन को क्या क्या कहा जाता है दोस्तों? तो इसका जो आंसर हो जाएगा एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। ओस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, ओस्टियोलॉजी जो है ये किसका अध्ययन है? तो ये अस्थियों के अध्ययन के बारे में जानकारी प्रदान करता है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये कटक हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों कीटों के अध्ययन को कहा जाता है एंटोमोलॉजी, कीटों के अध्ययन को कहा जाता है। ठीक है, एंटोमोलॉजी जो है वो कीटों के अध्ययन को कहा जाता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, हमने यानी ग्रुप डी की परीक्षा जो आ रही है उसके लिए टेस्ट सीरीज चला रखी है, तो आज दूसरी वीडियो हमने कंप्लीट करी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, थैंक यू।